व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू अनदर डे इन देहरादून। अभी सुबह के 6:45 हो रहे हैं और मैं निकल चुका हूँ क्लाउड एंड के लिए। सो या दिस इज़ काइंड ऑफ अ मॉर्निंग राइड। थोड़ा लेट तो हो ही गया हूँ। मीटिंग पॉइंट जो है आज वो है क्लॉक टावर। तो क्लॉक टावर के पेट्रोल पंप पे एक मेरा दोस्त है शुभम, वो वेट कर रहा है। सो बस फटाफट से मैं यहाँ से पहुँचता हूँ, उसके बाद हम लोग क्लाउड एंड के लिए निकलते हैं। And not only this, but this is going to be my first ride of Scram 440 in the mountains. So I'm excited for it. I am very excited for it. कि how will it perform? इसका इंजन का रिस्पॉन्स कैसा होगा, तो वो सारी चीज़ भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी तो जल्दी से ऊपर चलते हैं और एक प्रॉपर रिव्यू मैं बनाने वाला हूँ इसका बहुत जल्दी, जिसमें इसके प्रोज एंड कॉन्स सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। टूरिंग के लिए कैसी है, सीटिंग कंफर्ट कैसा है, इंजन में क्या चेंजेस आए हैं, क्या वो इतने मैसिव चेंजेस हैं जो मतलब रियल लाइफ में आप अप्लाई कर पा रहे हो। तो वो सारी चीज़ें मैं जल्दी ही एक वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें ये सब कुछ मैं डिस्कस करूँगा। सो स्टे ट्यून टू द चैनल। नए हो सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और कमेंट करो। कमेंट में बताओ कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। ये दिस इज़ लव। वाह, बीच सड़क में ही सुसु करना। तो अभी हम लोग निकल गए हैं, एकदम मिल गए थे। शोरूम आगे जा रहे हैं Z900 पे, मैं स्क्रैम 440 पे हूँ। लेट्स चेक आउट इट्स परफॉर्मेंस टुडे। परफॉर्मेंस इन द माउंटेन्स, चढ़ाई में कैसी है, लैग करती है नहीं करती, टॉर्क कैसा है इसका, आज वो सारी बातें करेंगे। सो स्टे ट्यून्ड इन द वीडियो। अभी चलते हैं ऊपर। मैं खुद ही भूल गया, अभी KTM नहीं है मेरे पास। यहाँ टर्न्स एंड ट्विस्टीज़ पे आके मुझे वापस ऐसे लगने लगा कि मैं KTM चला रहा हूँ और मैं इसे वैसे ही लीन करने लग गया। ऊपर बच गए यार, याद आ गया ये KTM नहीं है ना, इसके टायर वैसे है। बिकॉज आई यूज्ड टू हैव मेडजिलर्स इन माई KTM और उसका ग्रिप अलग होता था बहुत। ये थोड़ा सेफली चलाना पड़ेगा। बट आई मस्ट से इट इज़ होल्डिंग द कॉर्नर्स रेडी नाइसली। जो कॉर्नर में इन जब हम कर रहे हैं तो ये ग्रिप पकड़ रही है, पर टायर्स की वजह से इतना कॉन्फिडेंस नहीं मिल पा रहा है। ऑब्वियसली बिकॉज ये टाइप के मल्टी ट्रेन टायर ही हैं, विच इज़ 70% रोड एंड 30% ऑफ रोड। सो भयंकर। इतना लीन नहीं लग रहा है जितना मैं चाह रहा हूँ। रेड बुल पी जाए भाई। रेड बुल पी लेंगे। अरे मुंह अजीब सा हो रहा है यार, वो खाया था ना ऑमलेट और एक बियर मार ली। अच्छा, हो गया पूरा।
Yeah, boy. Woo! The bike is talking different. और ये देखो पहाड़ों में छोटा सुजुकी, मारुति सुजुकी का शोरूम भी है बढ़िया। ये दो चीज़ें, एक मारुति का शोरूम और एक रॉयल एनफील्ड का शोरूम, ये पहाड़ों में मिल जाता है, कुछ और मिले ना मिले। शुभम कहाँ रह गया? वीडियो को चैनल का नाम बताओ। आओ यार भयंकर, चैनल का नाम बताए भाई साहब, लोग मिल गए। भैया ये क्या हाल है? कैसे हो यार? मौज हो रही? क्या सुन रहे हो तुम? ये हम 13 दिन से आ रहे हैं ऐसे घूमने। अरे साइड आ जाओ। क्या बोल के आए हम? क्या बोल गया है? खेलने जा रहे हैं। पीछे बार में खेलने जा रहे हैं हम यहाँ आगे। ग्लूकोज ये जो सिखाया है ना तुझे। वो इधर आ। भैया चैनल का नाम तो सर्च करवा ले। ठीक है, फिर हम आपको भी कर देंगे। बस चलो। ओके भैया, ये ब्लर कर देना प्लीज। क्या ब्लर कर देना। ब्लर कर दूं? यहाँ पे गाड़ी पार्क करती है, थोड़ी देर यहाँ बैठते हैं, उसके बाद इधर से जाएंगे तो हमारा यहाँ से सनसेट पॉइंट आएगा, ऊपर जाएंगे तो क्लाउड एंड है। थोड़ी देर इधर पहले चिल करते हैं और फिर देखेंगे। गाड़ियाँ हमने यहाँ पार्क कर दी है बस। लंगूर, लंगूर wants to have your अंगूर।